अरे भाभी जी कैसे हो? अरे हाँ हाँ बढ़िया हूँ, आओ ना। अरे नहीं नहीं, बच्चे कैसे बड़े हो गए, कीड़े खा रहे वो तो। इंसान के टुकड़ों पे पला हुआ कबूतर चला जाए ऐसे, नहीं तो हमको भी तेरा मालिक आके पकड़ लेगा, हमको भी पालतू बना देगा। नहीं नहीं प्लीज़ मुझे थोड़ी सी जगह दे दो यहाँ पे। नहीं, मेरे बच्चों की जगह यहाँ पे तेरे को जगह नहीं मिलने वाली, समझ में आया ना? यहाँ से चला जा, मुक्के मारूंगी तो मार मार के सीधा कर दूंगी। पर चला जाए यहाँ से, तू उड़ जा, कुछ भी कर, पर चला जाए यहाँ से। नहीं खाएगा, तू मानेगा नहीं, मार खाएगा। मंदिर में गीता का पाठ हुआ था तो ये सारी ट्रॉली द्वारकाधीश मंदिर से ही आ रही है। मौसम इतना गजब हो रहा है, इतनी जोरों से हवा चल रही है ऊपर छत पे, बहुत अच्छा लग रहा है। इतने टाइम से धूप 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 देखने को मिल रहा था, इतने दिनों बाद इतनी हवा और बारिश, मजा ही आ गया। देखा, आज सुबह बारिश आई थी, पक्का शाम को भी बारिश आएगी। ये देख, पृथ्वी को थोड़ा हवा चल रही है, तूफान आएगा। आंखों में मिट्टी चली गई और ऊपर की साइड, वहाँ ऊपर की साइड, वहाँ पे बारिश होने वाली है। देखा, आएगी तो पक्का बारिश। बारिश का पानी ऊपर वाला जो सीन हो रहा है बहुत अच्छा हो रहा है। बारिश पक्का आएगी। नीचे आने के बाद लाइटें चली गई इसलिए कैंडल लगाई मैंने। ये हमारा यहाँ का मौसम राजस्थान का, इतना भयानक। मैंने बताया था ना कि बारिश आने वाली है और इतना भयानक तूफान आ रहा है और बिजली तो इतनी खतरनाक कड़कड़ा रही है। हे गाइस, यहाँ पे बहुत खतरनाक बारिश हो रही है और बिजली बहुत खतरनाक चमक रही है और तूफान तो बहुत भयानक ही आ रहा है, मैं कुछ बता नहीं सकती। और दिख रहा है ना, मैं ऊपर नहीं आती, बस शूट करने के लिए ऊपर आई हूँ, सिर्फ शूट करने के लिए। ओह माय गॉड, देखो, मेरे को लगता है मैं पे बिजली गिर गई तो मैं यहीं फेल हो जाऊँगी, इसलिए मुझे नीचे चले जाना चाहिए और मैं बीमार हो जाऊँगी, इसलिए मुझे नीचे जाना चाहिए। लाइटें चली गई है, बहुत अंधेरे में लाइटें चली गई है, अंधेरा अंधेरा हो गया है घर में। यार ये लाइटें कब आएगी? इतनी खतरनाक बारिश, सच में। आज तो सच में कूलर चलाने की भी ज़रूरत नहीं है, बिना कूलर के सोना पड़ेगा। ओ तेरी, इतनी खतरनाक वहाँ पे, इतनी खतरनाक बिजली कड़क रही है। मैं कितना शूट करूँ कर कर भी। ये गाइस अटे वर्का वेरी है, घणो सब वेगी होते हैं, गीला में घणो सब वेगी है ना, उमस वेरी हटे है ना, अतरे उमस वेरी गेलो आखो गीलो गीलो वेग्यो, सारा गोबर ने खेल लिया वर्का में हटे।
अभी भी बारिश रुकी नहीं है, तो मैं मैंगो कट करके मैंगो खा रही हूँ। अब टाइम हो गया है 11:30, मुझे कुछ खाने का मन कर रहा है, तो मैं किसान जैम और रोटी पे लगा के खा लेती हूँ। कभी कभी कुछ खाने का मन नहीं करता तो ये खा लेती हूँ।